आपके द्वारा जख्मी किए गए डॉग का आज का खाने पीने का प्रबंध हमने कर दिया है। आगे से आप सावधानी रखें। हम ये नहीं कहते कि हम बचा पाएंगे इसको, लेकिन एक अच्छी मौत, जो इसकी रीढ़ की हड्डी टूट चुकी है। पिछले 5 दिन से ये पानी और खाने का इंतज़ार कर रहा था। आप लोगों से रिक्वेस्ट है, ड्राइविंग करते समय पशुओं का ध्यान रखें। इनके लिए हॉस्पिटल बने हैं, लेकिन ले जाने वाला कोई नहीं है।